ये लड़की आजकल सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा वायरल हो रही है। क्यों? तो क्या हुई? हुआ तो कुछ नहीं है, बस इनको लगता है कि दुनिया में किसी भी आदमी के पास सिविक सेंस ही नहीं है। जीरो सेंस है, जीरो। कोई वीडियो बना रहा होगा, बीच में घुस जाओ भाई। कहाँ है सिविक सेंस? नहीं मतलब पब्लिक प्लेस में कैमरा खोल के वीडियो खुद बना रही है, और कोई आदमी अपने रास्ते से जा रहा है तो बोल रही है उसके अंदर सिविक सेंस नहीं है। मतलब हद है यार। 4.6 मिलियन फॉलोअर्स होने के बावजूद भी दिमाग तेरा 10 फ्लोर्स पर भी नहीं है। अरे शर्म करो।